आज है डे 3 इन बाकू और यहाँ की जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल जगह है आज वहाँ के लिए हम निकल रहे हैं एंड दैट इज़ मड वोल्केनोज इन गोबुस्तान। यहाँ से अराउंड 1 घंटे की ड्राइव है और मैंने जो पैकेज लिया है ये मैंने ट्रिप एडवाइज़र से लिया है जो मुझे काफ़ी अच्छे रेट पर पड़ा, अराउंड $35 पर पर्सन। और मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप यहीं से लो क्योंकि मैंने बाकी जगह देखा तो अराउंड $60 कुछ चार्ज करते हैं। सो इट्स बेटर टू गो वाया $35 पर पर्सन एंड दिस इज़ द बस विच हैज़ पिक्ड अस अप एंड लेट्स गो एंड सी देयर। तक मैं आपको एक बार बस का थोड़ा टूर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ये अज़रबैजान में एक ही ऐसा मड वोल्केनो है जो आज भी एक्टिव है और क्योंकि ये मीथेन गैस और मड से बना है इसलिए ये टचेबल और कोल्ड है। तो इसके अलावा उन्होंने बताया कि न्यूजीलैंड और यूएस में भी वोल्केनोज हैं लेकिन वो एक्टिव नहीं है और अगर वो हैं तो इट्स लाइक अ हॉट। This is one of the wonders, I'll say, and it's amazing to see. And it is of course a UNESCO site as well, as declared in 2000s. राइट सो जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर जगह है यहाँ की विच इज़ मड वोल्केनोज, हम अभी वहीं से वापस आ रहे हैं एंड इट वाज एन इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस। इट वाज ऑब्वियसली अगर यूनेस्को ने कुछ अप्रूव किया है तो इट इज़ समथिंग वेरी डिफरेंट, इट लुक लाइक अ डिफरेंट प्लानट ऑल टुगेदर एंड नाउ वी आर बैक। सो जाने से पहले हम दिखा देते हैं आपको कितनी शॉपिंग वॉपिंग करके आए हैं हम, क्योंकि भूख बहुत ज़ोर से लग रही है। हाँ जी, तो तीसरा और आखिरी दिन और लास्ट डिनर करने के लिए हम निकल चुके हैं महारानी रेस्टोरेंट पे, जिस पे हम पहले भी गए थे। बहुत ही बेहतरीन वेज रेस्टोरेंट है, बस हम वहीं पे जाने वाले हैं। और क्या कहना है तुझे? और जिस जगह से हम निकल रहे हैं इस जगह से हम दोस्त निकलते हैं क्योंकि जगह हमें बहुत मस्त लगती है और हम राउंड करके दिखा देंगे अभी। और साथ ही साथ जहाँ खाना खाने जा रहे हैं उसके बाद यहाँ का सबसे मेन टूरिस्ट अट्रैक्शन पॉइंट जो कि है फ्लेम टावर्स, ऐसे तीन जो चलते हैं मैं वहाँ पर। मैं ये कह रहा हूँ कोशिश कर देते, मैं गारंटी नहीं दे रहा कि हम जाएंगे या नहीं, बट बिना जाए भी दिखता तो वो है ही, हमारी बैल्कनी से दिख रहा है। हम कहीं पर भी जाते हैं तो वो रास्ता तो बीच में आता ही है, बट कोशिश करेंगे हम वहाँ पे क्लोजली जाके देखें। कोशिश पूरी रहेगी, बाकी देखते हैं।
तो जी ये था बाकू का सफ़र अज़रबैजान में। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। होपफुली आपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। थैंक यू, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग।